अच्छी गाड़ी क्यों खोली हुई है? गाड़ी क्यों खोली हुई है? ये कोयले, ये मैग्नेट मैंने निकाल दिया है। ये निकाल के मैं स्टार्ट करना चाहता हूँ इस बुल्ट से। इस बुल्ट से होगी, इस बुल्ट से स्टार्ट कभी भी नहीं होगी सर जी। नहीं होगी। आप चेक करो बेटा, कैमरा मारो इधर, दिखाओ। कोयले नहीं है, मैग्नेट नहीं है। मारो बेटा किक, हो गया स्टार्ट। अब मैं आपको चला के भी दिखाता हूं। अब मैं आपको चला के दिखाता हूं। ये गाड़ी जा रही है। आप चल गई है गाड़ी, ये देखो। इधर दिखाओ बेटा, कैमरा कैमरा दिखाओ, कैमरा दिखाओ। फिर भी चला के दिखाता हूं। हाँ चलिए गाड़ी। जी उस्ताद जी, वाह उस्ताद जी वाह। ओके कर, डन कर, कैमरे को बंद कर, हवाई जहाज को उड़ाने दे।